दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़ई जनु बट समुदाय। नव पल्लव भय बिटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। अर्क जवास पाहत बिनु भयहूँ, जस सुराज खल उद्यम गयहूँ। पोजत कतहु मिलई नहीं धूरी, करहि क्रोध जिमि धर्महि दूरी। शशि संपन्न सोह मही कैसी, उपकारी के संपत्ति जैसी। निशितम धन खद्योत बिराजा, जनु दम्भिन कर मिला समाजा। महाभ्रष्टि चली फूटी कियारी, जिम स्वतंत्र भय बिगड़हि नारी। कृषि निरावहि चतुर किसाना, जिमि बुधु तजहि मोह मद माना। देखियत चक्र बाक खग नाही, कलहि पाई जिमि धन पराही। ऊसर बरसई तृण नहीं जामा, जिमि हरि जन ही उपज न कामा। विविध जहंतु संकुल मही भ्राजा, तजा बहाड़ जिमि पाई सुराजा। तह तह रहे पथिक ठकिनाना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। कबहु प्रबल बह मारुत, जह तह मेघ बिलारी। जिमि कपूत के उपजे, कुल सद्धर्म न साही। कबहु दिवस में निबिड़तम, कबहु कुप्रगट पतंग। बिन सई उपजई ज्ञान, जिमि पाई कुसंग सुसंग। चारों दिशाओं में मेंढकों की ध्वनि ऐसी सुहावनी लगती है, मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्षों में नए पत्ते आ गए, जिससे वे ऐसे हरे भरे एवं सुशोभित हो रहे हैं, जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। मदा और जवासा बिना पत्ते के हो गए, उनके पत्ते झड़ गए। जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का उद्यम जाता रहा, उनकी एक भी नहीं चलती, धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है, अर्थात क्रोध का आवेश होने पर धर्म का ज्ञान नहीं रह जाता। अन्न से युक्त लहलाती हुई खेती से हरी भरी पृथ्वी कैसी शोभित हो रही, जैसी उपकारी पुरुष की संपत्ति। रात के घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे, मानो दंभियों का समाज आज उठा हो। भारी वर्षा से खेतों की क्यारियां फूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेतों को निरा रहे हैं, उनमें से घास आदि को निकाल फेंक रहे हैं। जैसे विद्वान लोग मोह मद और मान का त्याग कर देते हैं। चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे, जैसे कलयुग को पाकर धर्म भाग जाते हैं। ऊसर से वर्षा होती है, ऊसर में वर्षा होती है, पर वहाँ घास तक नहीं उगती। जैसे हरि भक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। पृथ्वी अनेक तरह के जीवों से भरी उसी तरह शोभायमान है, जैसे सुराज्य पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थक कर ठहरे हुए हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियां शिथिल होकर विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। कभी कभी वायु बड़े जोर से चलने लगती है, जिससे बादल जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के उत्तम धर्म श्रेष्ठ आचरण नष्ट हो जाते हैं। कभी बादलों के कारण दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाते हैं। जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। वर्षा विगत शरद ऋतु आई, लक्ष्मण देखऊं परम सुहाई। फूले काश सकल मही छाई, जनु वर्षा कृत प्रगट बुढ़ाई। उदित अगस्त्य पंथ जल सोसा, जिमिलो वही सोसई संतोषा। सरिता सर निर्मल जल सोहा, संत हृदय जस गत मद मोहा। रस रस सूख सरित सर पानी, ममता त्याग करहि जिमि ज्ञानी। जान शरद ऋतु खंजन आए, पाई समय जिमि सुकृत सुहाय। पंक नरेनु सोह असि धरनी, नीति निपुण नृप के जसि करनी। जय संकोच विकल भई मीना, अबुध कुटुम्ब जिमि धनहीना। तीनु घन निर्मल सोह आकाशा, हरिजन इव परिहरि सब आशा। कहूँ कहूँ वृष्टि सहरदी थोरी, को एक पाव भक्ति जिमि मोरी। चले हरषि तजि नगर नृप, तापस बनिक बिखार। जिमि हरि भक्ति पाई श्रम, तजहि आश्रमी चार। हे लक्ष्मण देखो, वर्षा बीत गई, परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूले हुए काश से सारी पृथ्वी छा गई, मानो वर्षा ऋतु ने काम रूपी सफेद बालों के रूप में अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। अगस्त्य के तारे ने उदय होकर मार्ग के जल को सोख लिया, जैसे संतोष लोक को सोख लेता है। नदियों और तालाबों का निर्मल जल ऐसी शोभा पा रहा है, जिसे
जैसे मद और मोह से रहित संतों का हृदय, नदी और तालाबों का जल धीरे धीरे सूख रहा है, जैसे ज्ञानी विवेक पुरुष ममता का त्याग करते हैं। शरद ऋतु जानकर खंजन पक्षी आगे, जैसे समय पाकर सुंदर सुकृत आ जाते, पुण्य प्रकट हो जाते हैं। न कीचड़ है न धूल, इससे धरती निर्मल होकर ऐसी शोभा दे रही है जैसे नीति निपुण राजा की करने। जल के कम हो जाने से मछलियां व्याकुल हो रही हैं, जैसे मूर्ख विवेक शून्य कुटुंबी गृहस्थ धन के बिना व्याकुल हो जाता है। बिना बादलों का निर्मल आकाश ऐसा शोभित हो रहा है, जैसे भगवत भक्त सब आशाओं को छोड़कर सुशोभित होते हैं। कहीं कहीं बिरले ही स्थानों में शरद ऋतु की थोड़ी थोड़ी वर्षा हो रही है, जैसे कोई बिरले ही मेरी भक्ति को पाते हैं। शरद ऋतु पाकर राजा, तपस्वी, व्यापारी और भिखारी क्रमशः विजय, तप, व्यापार और भिक्षा के लिए हर्षित होकर नगर छोड़कर चले, जैसे श्री हरि की भक्ति पाकर चारों आश्रम वाले नाना प्रकार के साधन रूपी श्रमों को त्याग देते हैं। प्रेम से बोलो जय श्री राम।